अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाएंगे चिकन रेसिपी। इसमें सबसे पहले हमने 4 टमाटर, गार्लिक, ग्रीन चिलीज़ एंड अनियन लेने हैं। और फिर हम ले लेंगे 1 किलोग्राम चिकन। उसको अच्छे तरीके से वॉश करने के बाद फिर हमने टमाटर, मिर्चों और जो लहसुन था उसका पेस्ट बना लेना है। देन हमने जो अनियंस लिए थे उनको चॉप्ड करने के बाद फिर हमने एक पतीला लेना है और उसमें हम डाल देंगे ऑयल। 1 कप ऑयल डालने के बाद उसको गर्म करेंगे। देन हम उसमें चॉप्ड किए हुए अनियंस डाल देंगे और फिर हम उनको अच्छे तरीके से भून लेंगे या सौटे कर लेंगे। और उसके बाद फिर हमने इसमें 1 किलोग्राम चिकन डाल देना है और चिकन को हमने तब तक इसमें फ्राई करना है जब तक उसका कलर जो है वो लाइट ब्राउन ना हो जाए। उसके बाद हमने इसमें स्पाइसेस डालने हैं। 1 टीस्पून सॉल्ट, उसके बाद खुश्क धनिया डाल देंगे, आधी चम्मच हल्दी डालेंगे और उसके बाद फिर हमने इसमें 1 चम्मच रेड चिली पाउडर डाल देना है। उसके बाद इसको अच्छे तरीके से मिक्स करने के बाद फिर हमने इसके अंदर 1 टेबलस्पून जिंजर पेस्ट डाल देना है और जो हम लोगों ने स्टार्ट में टमाटो पेस्ट बनाया था वो इसमें डाल के इसको अच्छे तरीके से मिक्स करने के बाद फिर हमने इसको दम पे लगा देना है तकरीबन 10 से 15 मिनट के लिए लो फ्लेम पे, ताकि जो हमारा चिकन है वो अच्छे तरीके से गल जाए। एंड हेयर इज़ योर रेसिपी। आप इसको योगर्ट के साथ, सैलेड के साथ एंड रोटी के साथ इंजॉय करें। अल्लाह हाफिज़।